लीजिए आप सबों के सामने हम प्रस्तुत करने जा रहे हैं छोटा सा हिंदी नागपुरी नुक्कड़ नाटक जिसका नाम है और हम सब कलाकार हैं। अगर मेरे भाई बहनों दोस्तों आप लोगों को हमारा ये नाटक अच्छा लगे तो ताली बजाइएगा, और अगर नाटक अच्छा नहीं लगे तो माफ करिएगा हमारे। तो लीजिए हम आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहे हैं छोटा सा हिंदी नागपुरी नुक्कड़ नाटक जिसका नाम है आखिर कब तक। जय हो नागपुर रमाटी, जय हो नागपुर रमाटी, जय हो जनगांवासी, मिलजुली रहना सब गोटे गाँव कहाँ गई रे? मर गई क्या? अरे गिलास पानी तो पिलाओ। कहाँ गई रे? सारा दिन बड़े-बड़े नशे में धुत रहते हो। कैसे मर्द हो तुम? कोई काम धाम नहीं है। बस खबर तो लगाओ शायद कोई काम मिल जाए। इतना दिन से पैदल चल के आ रहे हैं, पानी ढंग से देने छोड़ के मुंह लड़ाती है, बहुत पटर-पटर करती है। मेरा दिमाग खराब हो गया ना तो सब घर का सामान पटक के तहस-नहस कर देंगे, फिर समझाते समझते रहना। तहस-नहस करने को रखा क्या है तुमने? जितनी जमीन थी वो तो बेच खाए, सारे वक्त कमा कर अपने परिवार को खिला के पलते रहा। तो हमें मन नहीं लगता। हाँ, मेरे काम में मन नहीं लगता तो हम क्या करें? हैं? हमको पीने में ही अच्छा लगता है तो हम क्या करें? लेकिन तुम इतना बोलती हो ना, हैं? बहुत बोलती हो तुम। थोड़ा मोड़ा चढ़ा के आए तो वो भी उतर गया। आते हैं, आ रहे हैं, भट्टी से चढ़ा के आ रहे हैं, फिर बताते हैं। रुक जाओ, रुको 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 रुको, कहाँ है? बहुत पटपट कर रही है, भट्टी जाते हैं। ये मेरी बेटी की इकलौती निशानी है। ये इकलौती निशानी है? अरे इसको बेच के नहीं लाएंगे तो तुम्हारा पेट कैसे चलेगा? और मेरा दारू का बोतल कौन ला के देगा? तेरा बाप। अंदर जाओ, अंदर जाओ। शॉप पी के मर जाना, घर मत आना। घर तो आएंगे, उसके बाद बनाएंगे तुमको बढ़िया से। आते हैं, रुक जाओ, आ रहे हैं। अरे दीवानो मुझे पहचानो, कहाँ से आया मैं हूँ कौन? अरे मैं हूँ कौन? दलाल, दलाल, दलाल। अरे हाँ भाई हाँ, अरे आए में दलाल, अरे होता है। अरे दलाल भी होना एक बहुत ही बड़ा कला है। क्या सही बोले ना? अरे कोई अरे नखुक है, अरे दलाल हो सकता है क्या? है सारा मिजाज बिगाड़ के रख दिया भाई रांची स्टेशन में। जाता हूँ मैं। अरे हमको पीने का शौक। मूड बना के यार, कौन है रे? अरे मेरा भी ऐसे मूड ऑफ है, हम भी जा रहे हैं ढाबा की ओर यार। अबे तुमको लेना है क्या? लेना है ना? तो चलो ना, हम भी तो उधर ही जा रहे हैं। देसी चलो ना, सब मिलेगा, सब मिलेगा। चलो, पुल्ला मिल गया आज के लिए। भाई चलो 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 चलो। ए देखो, अर्जुन का भट्टी जो चाहिए। हाँ आदमी होते हैं ऐसा। क्या जगह पे लाए हो यार? जा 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 जा। एक बियर देना यार। अरे बियर तो खत्म हो गया भाई। क्या यार ऐसा काम हो? अरे रम चलेगा, रम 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 तो दो। हाँ ई लो। ये अर्जुन, हाँ, अरे हमको तो महुआ वाला दे दो एक गिलास। अपना ब्रांड। अरे अपना ब्रांड हो फिर। अरे लो, इसको रखो। अरे यार जब भी दारू पीने आता है एक डेक्ची घर से लेके आता है, बर्तन लेके आता है। चला, हमारा घर में जब तक बासन बर्तन पड़ल है हम ला के तुमको देते रहेंगे और पीते अरे, रहेंगे। अरे, तुम्हारा क्या जाता है यार? अजीब आदमी है। इस बात का झमेला है भाई। अरे भैया इसको देख रहे हो? अरे घर से बर्तन लेके आता है और दारू पीता है। कहाँ है रे? अरे प्योर वाला है। प्योर है? साला गुड़ फेंक के बेच रहा है, बताइए। अरे लगता है पी के मुंह सीधा हो गया है। ए भाई हाँ ऐसा डायलॉग तो ऐसा डायलॉग को तो सुन रहे ना। अरे मेरा एक ही वो चाचा ऐसा डायलॉग कहता था। अरे बगल चुटिया का सामू। अरे वही ना है, नहीं पहचाना सामू चाचा? और नहीं तो का? अरे इतना पता हो गया ना, मिल लेते हैं। अरे बाबा अपना ही आदमी। ए चाचा अरे पहचाने? वही पहचाने। कौन है भाई? अरे हाँ अनिल। अनिल? कौन अनिल रे? कहाँ का अनिल? अरे बगल का वहाँ
स्कूल का लड़का जो जहाँ ढाक बजाया करता था ना। अरे चुटिया वाला सामू नायक जो ढाक बजाता है उसका लड़का है। अरे बेटा इतना बड़ा धरता देखेंगे, अगर इतना सूट फूट मार के लंबा चौड़ा हो गए हो तो कैसे पहचानेंगे बताओ? पहला दो पहला खुश रहो। तब कैसे है? कैसे रहेंगे हैं? कैसे रहेंगे? इस बार भी गांव में ठीक से बारिश ही नहीं हुई। एक भी खेती बाड़ी ढंग से नहीं हुआ। अच्छा। बहुत तकलीफ में है तो थोड़ा इधर आके एक आध गिलास चढ़ा लेते हैं, जी लेते हैं थोड़ा। इतना नहीं पीना चाहिए चाचा। नहीं पीना चाहिए ना। अरे काम भुलाने के लिए पीते हैं। काम भुलाने के लिए चलिए आइए मेरे साथ। बहुत आप देसी में डूबे रहते हैं ना, आज मेरे साथ भी देसी सीखिए। आइए। ए भाई एक बिस्किट इन्हें भी दे दो। अरे जो मांगे वो दो। अच्छा। पैसे की कमी नहीं है। अच्छा ये लो। बहुत दिन के बाद दर्शन हुआ है अंग्रेजी। हुआ ना? अब बताइए तू लड़ुआ को दीजिए तो काहे ऐसे चीज को आप बेचने आ जाते हैं? लो भाई पकड़ लो। कितना हुआ? अरे पैसा वो 450 रुपया। रुको 450 का है। ए भाई हम तो 10 से 20 में निपट जाते हैं। 450। अरे महंगा है ना। हाँ महंगा आता है, हम दे रहे हैं। लीजिए 2000 का नोट। अरे इतना बड़ा नोट तो मेरे पास तो चेंज तो नहीं है। अरे काट लीजिए ना, और जितना बचता है चाचा का खाता में। हाँ लीजिए, पीला दे रही है। अच्छा। ये बेटा तुम 2-2 हजार का नोट लेके घूम रहे हो, तुम काम क्या करते हो रे? अरे हम दिल्ली में काम करते हैं। दिल्ली में काम करते हो? हाँ। लेकिन काम क्या करते हो? दिल्ली में प्लेसमेंट एजेंसी का काम करते हैं। पहले से अर्जुन पहले अरे बाबा मतलब वहाँ दिल्ली में जूता पॉलिश करता है। जूता पॉलिश करता होगा दिल्ली में। क्या चाचा आप भी? अरे गांव से जाकर के वहाँ जूता पॉलिश करेंगे क्या? बेटा काम क्या करते हो? अरे प्लेसमेंट एजेंसी यानी कि हम ना वहाँ पढ़े लिखे लोगों को, यहाँ तक कि जो पढ़ा लिखा ना हो, अनपढ़, अरे उसे भी काम में लगा दिया करते हैं। और जो नोटवा देख रहे हैं ना, ये तो मेरा रोज का पॉकेट खर्च है। इतना हाँ काम का आदमी है। ए बेटा बोलिए। काम करो ना। बोलिए। मेरा बेटवा जो है छोटू, अरे उसको हम 5वीं क्लास तक पढ़ाई लिखाई करवा दिए हैं। पांचवी? गाँव का कोई माँ का लाल नहीं है जो कह सकता है हम एकलौता मर्द नहीं, नहीं, सही बात। अपना लड़का को 5वीं तक पढ़ाए हैं। ए बेटा उसको दिल्ली में काम में लगवा दो रे। नेकी और पुल। अरे मिलाइए ना, कहाँ है? चलिए घर में है? चलिए। चलो ये बात है। ए अर्जुन इसको रखो, शाम में आते हैं। अच्छा, ठीक। इसको भी अच्छा मिलवाते हैं। चल तुम्हारे चाची से भोरे झगड़ा ना हो गया है? बहुत झगड़ा ही जानी है। ले धड़क से मारती है झाड़ू में, चश्मा ठीक से लगाना तो आंखें इधर आई नाराज है। अरे सुनती हो? अरे देखो तो दरवाजा में कौन खड़ा है? औरत मारेंगे तब ना आत्मा को शांति मिलेगी। है मेहमान दरवाजा में खड़ा है। अरे समझा इसको। नमस्कार चाची। पहचान है? नहीं बेटा नहीं पहचाने। समझाइए ना। अरे अपना वो चुटिया वाला जो है साबू नायक ढाक बजाता है, उसका लड़का है दिल्ली में रहता है। लीजिए। और वहाँ लड़का लड़की लोग को काम दिलवाता है और खूब सारा पैसा भी, इसलिए तो इसको इधर लाए हैं। तुम अपना चाची को समझाना। बेटा पहली बार घर का बर्तन घर वापस आया। हम थे कि देखे बर्तन वहाँ बेच रहे थे, हम कुछ पैसा दे करके निकल। बेटा तब तुम दिल्ली में अपने चाचा को काम क्यों नहीं दिलवा देते? 20 बार की हाँ। बताइए काम करे। चाचा को दिल्ली में काम क्यों नहीं दिलवा देते? साला बुढ़ापा में हमने ये काम कर लिया है, बताइए कैसे होगा? अरे शांत चाचा साहब। क्या चाची आप भी? अरे चाचा बूढ़े हो चुके हैं, हाँ। बलवो पक रहा है और दाढ़ियों। अरे कहिए तो आपका बेटा क्या नाम है? छोटू। अरे उसे बाहर काम में लगा दे। नहीं बेटा छोटू को हम अभी खूब पढ़ाना चाहते हैं। खूब पढ़ाना चाहते हैं, जैसे कि बाप का घर से दहेज में इतना रुपया लेके आए। उसको पढ़ा लिखा क्या करेगी? मजिस्ट्रेट कलेक्टर बनाएगी। साला दिन भर चबूतरा में बैठ के ताश खेलते रहता है। अरे डकैत बनेगा डकैत। उसको इसके साथ चाचा ये कौन? मेरी बड़ी बेटी है रीता। आपकी बड़ी बेटी? हाँ क्या अभी ना पूछ लेते हैं जरा। ए रीता कैसी हो? के है चाचा? हमको पहचान? अरे तुम्हारे पापा का जो दोस्त था ना,
खैर तुम नहीं जानो, तुम भी बच्ची थी, साथ में खेलते थे हम लोग। हाँ खैर स्कूल जाती हो? नहीं दादा, आप तो घर में हालत देखिए रहे। पापा दिन भर पीते रहते हैं, कितना लड़ते हैं घर में। जानते हैं हम गाँव में ना काम करने भेजते हैं में। बहुत ही दुखद समाचार। खैर तुम्हारा ही भाई आ गया है, चिंता करने की कोई बात नहीं है, हम मिल लेते हैं। चाची, अच्छा अच्छा, हम आपके बेटे समान है कि नहीं? हो तो जो कुछ कहेंगे भले के लिए ही कहेंगे। हाँ अरे आप ऐसा कीजिए, रीता को मेरे साथ बाहर दिल्ली काम करने भेजिए। अरे उसके बाद क्या, अरे मेरे साथ बाहर दिल्ली काम करने जाएगी, अपनी बहन की तरह रखेंगे, महीना के महीना पैसा भी भेज दिया करेंगे। लगा रहा सवाल छोटू का पढ़ाई का, इसका शादी का, अरे सब टेंशन दूर, मजे में रहिएगा। नहीं बेटा, हम अपने कलेजे को तकलीफ अपने से देंगे। अपने कलेजे के टुकड़े को छाती से लगा के रखेगी। जवान बेटी को घर में बैठा के रखना चाहती है। शादी नहीं करना है क्या उसका? करना है। 3 साल का बात है भाई, बेटी दिल्ली जाएगी, रुपया पैसा कमा के आएगी, बढ़िया घर रिश्ता देख के शादी कर देंगे, कर देंगे, कर देंगे। अरे तुम काहे बात को नहीं समझती हो भगवान? रीता कहाँ गई रे? रीता बेटी इधर ना। अरे हम तुम्हारा पिताजी ना है, कोई राक्षस है कि खा जाएगी? बताइए इतना डरती है। देख रहे तुम्हारे भैया अनिल दिल्ली में रहता है, दिल्ली में, और वहाँ लड़का लड़की लोग को काम दिलवाता है और खूब सारा पैसा भी। ऐसा करो बेटी, तुम इसके साथ चली जाओ दिल्ली और खूब मन लगा के काम करना बेटी। हाँ, और खूब पैसा लेके आना ना। जाओ जाओ जाओ। दिल्ली में जाएंगे, दिल्ली में जाएंगे, दिल्ली में खाने के लिए कुछ इलाज कर रही है। अरे बेटी में हाथ नहीं उठा, समझाओ तुम, हम हैं ना, समझाओ। इधर आइए, इधर आइए। देख रहे हैं ना ये जो चाचा का रोज का हालत, अरे दिन पर दिन बिगड़ता जा रहा है। अरे ऐसे ही रहा, कल का डेट में इसको क्या शादी करेगा? छोटू का भविष्य भी ना संभाल है, इसको एक बार मेरे साथ बाहर दिल्ली काम के लिए भेज दिया। अरे इसका मामला बार बार नहीं आता है, समझ लीजिए। देख रही ना बेटी, तुम्हारा बाप को पी के इसका क्या हाल है? तुम काम नहीं करेगी तो घर कैसे चलेगा बेटी? जा ठीक है माँ। चलो ठीक है। ये तुम जाना है, बैग बैग क्या तो जानते क्या अरे आओ आओ ना भाई, इधर आओ ना। देखो बेटा, जैसे दिल्ली पहुंचोगे सबसे पहले मेरे नाम का पैसा देना। देख लीजिए कैसी औरत है। तुम मर्दाना बतिया रहे तो बीच में घुसना जरूरी है इसको, है? जाइए ना, सामान फेंक दीजिए। देखो बेटा, हाँ बोल, तू पैसा मेरे नाम का भेजना। अरे ट्रेन में आ रहा, जल्दी बोलिए ना। ठीक है, जाओ जाओ, लेकिन तुम्हारी चाची पीने के लिए नहीं देती है। शालीमार बाजार है आज, कुछ दे रखो 150। आप चिंता मत कीजिए, महीने का महीने यात्री कर्मों की क्या ध्यान देंगे? राज्य से दिल्ली जाना रेलगाड़ी चलेला हवा लगेला, धीरे धीरे चलेला जिया डोलेला। रेलगाड़ी चलेला हवा लगेला, धीरे धीरे चलेला जिया डोलेला। हवा लगेला जिया डोलेला, रेलगाड़ी चलेला हवा लगेला, धीरे धीरे चलेला जिया डोलेला, धीरे धीरे चलेला जिया डोलेला। धीरे से ये रहा मुड़िया हमारा दिल्ली शहर, ये रहा दिल्ली का इंडिया गेट। इंडिया गेट, ये तो गेट ही नहीं है दादा। अरे पगली घूमने का जगह है, तुमको भी लाया करेंगे। इधर है दादा, देखो ना, ये घर तो पूरे लाल लाल दिख रहा है एकदम। लाल लाल दिख रहा है, अरे इसका नाम लाल किला है। दादा यहाँ देखो, अंदर तो दिख रहा है, दादा इधर लगे हैं। अरे पगली ये आईना नहीं है रे, यही मेरा मालिक का अपार्टमेंट है। अपार्टमेंट यानी कि घर। इतना ऊपर लिफ्ट से अब ये रहा लिफ्ट, ये रहा इसका बटन, बटन को दबा सर
अरे नहीं गिरेगी, आदत हो जाएगा। यही रहा मेरा मालिक का घर, तुम यही रुको, मालिक से मिलकर के आना, ठीक है? मालिक कौन है? मालिक है मालिक। ओ अनिल, तो बाहर का कर रहे हो, अंदर आओ। नमस्कार मालिक। हाँ, क्या हाल समाचार है? सब ठीक ठाक है। क्या काम से आए थे? अरे लाए हो ना? अरे लाए हो? हाँ। काय बुलाए? एक के बुलाए। अरे यार तेरे को समझ में नहीं आता, 10 बुलाने के लिए बोलते एक ही बुलाए क्या है? शांत मालिक शांत। अरे गांव में पुलिस का झगड़ा कुछ ज्यादा ही पड़ गया। हम अगले हफ्ता और ले आएंगे ना, लेकिन कुछ दे देते तो। अच्छा ठीक है, ऐसे करना, ये लड़की को नोएडा सेक्टर 2 वाला अमरावती कंपनी में लगा दे, ठीक है? और महीने का 6000 रुपया दे। जैसे मालिक ठीक है, जाओ काम में लगा दे। रीता, अरे तुमको काम मिल गया। मिल गया? हाँ, अब पता है महीने का कितना दिया जाएगा? 3000। 3000? अब खुश हो ना? तो तुम यहाँ मन लगा करके काम करना, हम महीने में एक बार आया करेंगे, ठीक है? लेकिन दादा हम ये इतनी चीजें रहेंगे। अरे तुम यहाँ अकेले नहीं रहोगी, अरे गांव से और कुछ लोग आएंगे अगले हफ्ता। बोलो तुम्हारा भाई को लेते आए? हाँ ठीक है, हम लेकर के आएगा, तुम यही काम करो। चले क्या? पता नहीं क्या करती है। और साहब का जूता तैयार हुआ कि नहीं? जल्दी लेके आओ। अरे काम चोरी, ये क्या किया तुमने? काम भी नहीं आता तुमको। अरे तुम लोग साफ करके लेके आती। काम चोरी की क्या? दिन भर सिर्फ ऐसे ही रोती रहेगी। कुछ काम नहीं करने को आता है। पता नहीं कैसे रहती। जल्दी साफ करो। रोते करो, जल्दी साफ करो। समझी कि नहीं? नहीं तो और आके देंगे भी हम। जल्दी साफ करेंगे। गाँव छोड़ी जब गेली प्रदेश, गाँव छोड़ी जब गेली प्रदेश, लगे नाही तनिको बेस, लगे नाही तनिको बेस, का तो सुहावनी। गाँव की बात सखी किया, गाँव की बात सखी किया, भुला ले नहीं भूलो सखी, का सोच के का देख के रहमो सहरे। गाँव की बात सखी किया, गाँव की बात सखी किया, भुला ले नहीं भूलो सखी, का सोच के का देख के रहमो सहरे। आ गए हैं क्या? हाँ, अरे बाप रे, बहुत भीड़ है। तो लीजिए आप ही बैठे। आज यहाँ इस मीटिंग को रखने का खास मकसद यही है कि आजकल हमारे गांव से, हमारे शहर से जो लड़के लड़कियां बाहर कमाने जा रही हैं और कभी वापस घूम के नहीं आ रही है, या तो वो कभी आएंगी नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ मानव तस्करी का शिकार हो चुकी होगी। इसी के बारे में हमारे दादा आए हुए हैं, आप लोगों को विस्तार जानकारी दें। जी नमस्कार। देखिए, आप लोग जितने भी लोग इस गांव के लोग हैं, आप लोगों को मैं बताना चाहता हूं कि आप लोग जैसे जानते हैं, अखबारों में पढ़ते हैं, टीवी चैनल में देखते हैं कि किस तरह से हमारे झारखंड राज्य के लोग काम की तलाश में बाहर बड़े बड़े शहरों में जा रहे हैं। और जाने अनजाने हमारे गांव के ही लोग, कुछ लोग ऐसे हैं दलाल टाइप के लोग, जो हमारे लोगों को बहलाते हैं, फुसलाते हैं, रुपया पैसा का लालच देते हैं और गलत जगह पर ले जाकर हमारे बच्चों को काम में लगा देते हैं। तो इसलिए इस तरह की घटना को रोकने के लिए, इस तरह की बातों से आप लोग समाज में जागरूक हो, इसलिए हम आपके बीच में एक संदेश देना चाहते हैं। आप लोग अपने बच्चों को खूब पढ़ाइए लिखाइए, खूब पढ़ाइए, क्योंकि आजकल सरकार जो है स्कूल में फ्री में व्यवस्था की है पढ़ाई लिखाई के लिए। बच्चों को फ्री में किताब भी मिल रहा है, साइकिल मिल रहा है, खाना मिल रहा है, यूनिफॉर्म मिल, पंचायत सेवक से मिले, अपने मुखिया से मिले, अपने जनसेवक से मिले और अपने बारे में, मतलब अपने बारे में पूरी जानकारी दे। अपना आधार कार्ड नंबर, हो सके तो अपना मोबाइल नंबर, अपना घर का पूरा आता पता जाकर के मुखिया जी को बताएं। मुखिया जी के पास एक रजिस्टर होता है, उसमें वो लिखेंगे कि हमारा गांव का कौन सा व्यक्ति किस शहर में किस कंपनी में काम करने के लिए जा रहा है। अगर आप लोग रजिस्ट्रेशन करा करके बाहर काम करने के लिए जाते हैं तो आप लोगों को सरकार की तरफ से 2 तरह का कार्ड दिया जाएगा, एक लाल कार्ड और एक हरा कार्ड। लाल कार्ड वैसे व्यक्तियों को दिया जाएगा
जो लोग रजिस्ट्रेशन कराने के बाद बाहर काम करने के लिए स्वयं से जा रहे हैं, काम की तलाश में खुद से जा रहे हैं, उन लोगों को सरकार की तरफ से लाल कार्ड दिया जाएगा। और जो व्यक्ति किसी कंपनी के द्वारा, किसी एजेंसी के द्वारा या किसी रजिस्टर्ड ठेकेदार के द्वारा बाहर काम करने के लिए जा रहा है, उस व्यक्ति को हरा कार्ड दिया जाएगा। अब पूछिए कि ये लाल कार्ड और हरा कार्ड क्यों? क्योंकि सरकार के पास आपका पूरा डाटा तैयार हो जाएगा, आप बाहर चले जाते हैं और कहीं अनहोनी घटना घट जाती है, कल कारखाना में काम करते हुए हाथ पैर टूट गया, आंख टूट गया, तो ऐसी स्थिति में सरकार आप बताइए, अरे भाई आप लोग किसी को भी किसी के साथ भी अपने बच्चे को कैसे भेज देते हैं? पहले ये तो पता लगाइए कि आपके बच्चा को जो लेकर जा रहा है कहीं वो दलाल तो नहीं है, कहीं वो आपके बच्चे को बेच तो नहीं देगा। ये सब जानकारी होने के बाद ही आप लोग अपने बच्चों को भेजिए। आपके बच्चों का चिट्ठी पत्री पैसा वैसा आया है? मुखिया जी, हमको लगता है, बताइए, इतने दिनों से इनके बच्चों का पैसा भी नहीं आया, चिट्ठी पत्र भी नहीं आया, इसका मतलब मुझे लगता है कहीं ना कहीं मानव तस्करी के शिकार हो चुके हैं। वही अनिल जो यहाँ से लोगों को ले जाता है। अच्छा अच्छा अच्छा, चलिए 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 चलिए। हेलो, हाँ नमस्कार सर। अरे रांची स्टेशन में ही है। मैं पूछता हूँ बच्चे से, आप इधर आ जाइए, आप उधर चले जाइए। क्या नाम है बेटा आपका? कहाँ से आई हो? बोलना है तुम्हें यहाँ पे? अच्छा देखिए मैडम, सुनिए, समझ रहे, सब दिख रहा है, पता है ना, बाल मजदूरी कराना कितना बड़ा अपराध है, इसकी कितनी कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी। चलो सबको थाने में चलिए। और आपका पति कहाँ है? चलो वही मिल जाएगा। चलो सब चलो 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 बच्चे चलो चलो इधर आओ, बेटा तुम इधर आ। यही है रे, यही है सर। हाँ देखो तू चिंता मत करो, हम झारखंड से ही आए हैं, हाँ गांव से ही तुमको लेने के लिए आए हैं, और यही है ना तुमको लेकर आया था। हाँ मैडम, इस बच्ची को आप लोग ढूंढ कर दे रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। ये दलाल देख रहे हैं, ये हमारे ही गांव का है, झारखंड के ही पड़ोसी गांव उधर बगल का ही है। हाँ ये गांव में जाता है और पैसा वैसा का लालच देता है, और वहां से लड़का लड़की लोग उठा फुसला कर लाता है और इधर बेच लेता है। इसको तो सजा मिलना चाहिए। और एक बात, वो मैडम जो इतने साल से काम करवाई और पैसा भी नहीं दी है, इस बच्ची का पैसा तो मिलना चाहिए और उसको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए, ताकि जो लोग दलाल जैसे लोग जो देख रहे हैं उनको समझ में आ जाए कि सस्ता में रुपया कमाने से क्या होता है। समझ गए ना? बहलाना फुसलाना बंद करिए, हटिया स्टेशन और रांची स्टेशन से लोगों को बहला फुसला कर दिल्ली ले जाना बंद करिए, नहीं तो फंसिएगा तो कोई बचाने नहीं आएगा। समझ गए? अब तो दूसरा घर जाएगा तो पढ़ाना नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए।